तो हाय गाइस, अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है भाईजान? ठीक ठाक हो? तब इसी ठीक है। मैं मुनीर तो सब पे यूट्यूब चैनल में थी शुगर मेला। ਅੱਜ ਵਕਤ ਮੈਂ ਇੱਕ ਨਵੀਂ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਨਾਲ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋਇਆ। अगर मेरे चैनल में सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब कर लो और बैल जरूर प्रेस कर लो। कोई भी वीडियो हो इंशाल्लाह सब तो पहले थोड़े को पहुंची। तो चलो वीडियो शुरू करते हैं। आप तो क्या करना है, ये एक आम जी छोटी जी ये रस्सी ले लो, ठीक है। ये जो ये ये रस्सी ले लो, उस तो बाद ये चलो, ठीक है। क्या करना है, और इनू ਇਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਟਪਾ ਦੇਣਾ, ठीक है। ये होने का निकलने का कोई चांस कोई नहीं, लेकिन ये नहीं पता लगा तो आपको दोबारा डास देना। ये ये ਇਹਦੇ ਇਹਨੂੰ लेकिन ਇਹਦਾ तरीका ਕੀ है, ਇਹਦਾ तरीका ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਅਸੀਂ ਪਾ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਨਾ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਹਨੂੰ ਇਹਦੇ ਠੀਕ ਹੈ। ਇਸ ਨੂੰ ਕੱਢਣ ਦਾ ਕੀ ਤਰੀਕਾ ਹੈ, ਇਹ अगर नहीं पता लगा मैं दोबारा डाल दूँ। ये रस्सी नू ठीक है। मैं नहीं समझ आई, ठीक है। रस नू ये नहीं निकल सकती। और इसका कढ़ने का तरीका के अगर मैं तुहानू ये गढ़ इसनू देख ले, सीधा ये तरीका है।
अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को शेयर करना, कमेंट करना, लाइक करना। मिलूँ अगली वीडियो के नाल। अल्लाह हाफिज़।